जी बी शॉ डिलीवर्ड अ पार्टी आफ्टर रिसीविंग नोबेल अवार्ड दैट वाज अ कर्टसी डिनर पार्टी जो प्रेस था वहां पे जर्नलिस्ट तो दे सराउंडेड जी बी शॉ फॉर अ बाइट एंड सेड सर यू हैव रिटन ग्रेट स्टोरीज यू आर अ ग्रेट राइटर नोबेल अवार्ड बट इन मोस्ट ऑफ योर स्टोरीज व्हाई द फीमेल कैरेक्टर्स आर वीक कैरेक्टर इट इज ऑन रिकॉर्ड ये एक्चुअली ऑन रिकॉर्ड है जो हुआ है ही सेड वुमेन इन माय ओपिनियन ऑलवेज मेक द वर्स्ट चॉइस ही सेड मेरे अकॉर्डिंग वुमेन हैव नो नॉलेज नो सेंस एंड दे ऑलवेज मेक द वर्स्ट चॉइस हिज वाइफ केम एंड सेड यू कैन सी माइन की वाइफ ने बोला यू कैन See mine is right. मेरी चॉइस देखो किससे शादी की है मैंने. That is Ripartee. That is Ripartee. एक फिल्म है ना जिसमें वो उसका सीन वायरल है. एक लड़का इंटरव्यू देने जाता है. बहुत कॉन्फिडेंट होता है. कहता है सर मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ. आप एक सवाल पूछो मैं दो जवाब दूंगा. वो कहता है आपके पापा का नाम. वो कहता है मैं बहुत पढ़ के आया हूँ. आप एक पूछो मैं दो बोलूंगा. पहला ही क्वेश्चन पूछता है योर फादर. दो नाम कैसे बताएगा. That is Ripartee. हाजिर जवाब. उसके बाद सटायर. Okay, good afternoon. So as we were dealing with restoration, we have to deal with restoration age. Let's go for the recap once again. We talked about Charles I, 1625 to 1649. Did we? बात की थी ना? सिर्फ मुझे याद है, आपको भी याद है? 1625, 1649, Charles I. Charles I was a king. He wasn't welcomed. Appreciated by a lot of religious people called Puritans. Puritans thought that this man is not a right king. Plus, there were some common people, commoners, they also supported the Puritans, including Oliver Cromwell. Even if we say that maybe he was a politician, but he knew this thing, that Puritans are against Charles I. So let's support Puritans. Charles I was facing a situation of civil war. That civil war started by 1642, went for 7 years, ended by 1649 with the execution of Charles I. Charles I was found guilty of a lot of crimes and he was given a punishment. That was a public punishment. For fun fact, there is a line. When Charles I was being killed, being beheaded, a lot of people were there. So a minister came to Cromwell and said, a lot of people have come to see the change. देखो बदलाव को देखने कितने लोग आए हैं. क्रॉमवेल रिप्लाइड मोर विल कम इफ आई रिप्लेस हिम. अगर मेरी गर्दन कटेगी और ज्यादा आएंगे लोग. ही सिंपली सेड दैट पीपल वॉन्ट फन क्यूरियोसिटी गैदरिंग्स. उन्हें भीड़ लगाने से मतलब है. एंड ही वॉज राइट. जैसी भी मशीन गांव में आती है तो क्या होता है, इकट्ठे हो जाते हैं ना. उनको भीड़ से मतलब, तो भीड़ आ जाती है. उसके बाद प्यूरिटन एम्पायर वॉज फॉर 11 years. We talked about this, that Puritan Empire was religious. These people, they were the Babas, saints. They came with religious practices. Religious practices like banning the theaters. Theaters were closed. Then all other types of celebrations, all other places for pleasure, brothels, games, wrestling, sab band ho gaya. 1658, the man behind the Puritan government, Cromwell, he died. Cromwell died by 1658. We have talked about this thing, that Cromwell's son was not capable, competent to protect this empire. And this was the reason that some people, some other generals, they fixed a meeting with Charles II, and they both, like the people from here, the one of many of his commanders, they simply joined Charles II. And Charles II came to England in 1660 with a huge army. एक बहुत बड़ी आर्मी ले गया है, विच रिजल्टेड इन अ स्मॉल क्लैश. देर वॉज नो बिग स्केल वॉर. सो 1660 व्हेन चार्ल्स टू केम विद अ बिग आर्मी टू टेक रिवेंज, ही लैंडेड विद अ ह्यूज आर्मी टू टेक रिवेंज, इट वॉज अ स्मॉल क्लैश, नो बिग लेवल वॉर, नो बिग स्केल वॉर, सिंपली बिकॉज क्रॉमवेल सन वॉज नॉट गुड इनफ टू फाइट बैक. प्यूरिटन lost public sympathy, public faith. ऐसा नहीं था कि सारे ही खिलाफ थे, like thousands of Puritans were together, but then a lot of people in millions, लाखों में, they were like, we don't want this kind of religious thing. बहुत सी जनता खिलाफ खड़ी थी. गवर्नमेंट कोई भी हो, 10 साल के बाद जनता खिलाफ हो जाती है, क्योंकि उनको हर लेवल पे अपना बेनिफिट चाहिए. अब उसका बेनिफिट क्या हुआ, चार्ल्स सेकेंड वॉज सपोर्टेड बाई एवरी वन, सो इट वॉज ईजी फॉर हेम टू डिफीट द प्यूरिटन्स and re-establish question of West Bengal set exam.
The restoration of Charles II also marks the restoration of monarchy, Rajshahi. West Bengal side ka smart question hai. That's why I always mention this thing. A lot of people answered Charles II. The restoration in 1660 marks the restoration of. So one option was Charles II. Everybody went for Charles II. If they just ask you, restoration age of 1660 marks the restoration of. So if you have the option Charles II, then why not Charles II? Because bahut saare logon Charles II answer kiya. Yes, bahut badhiya. Rida, right? Bahut badhiya. Restoration. Restoration is not a different word. Restore hona, yes. बहुत बढ़िया रहता. रीस्टोर, समबडी रीस्टोर्ड, रीस्टैब्लिश्ड. सो चार्ल्स सेकंड वाज नॉट अ किंग अर्लियर. यस, इट वाज इन चार्ल्स वन हु केम बैक दैट. ओके, द सेम किंग वाज रीस्टोर्ड. चार्ल्स टू केम, सो टेक्निकली ही वाज नॉट रीस्टोर्ड, बट समथिंग गॉट रीस्टोर्ड. मोनार्की. मोनार्की मीन्स, what is the Hindi word? Rule of 1%. तो सोशियोलॉजी की भाषा में जा रहे हो. राजशाही, राजसत्ता, यानी राजा वाली प्रणाली जो नेपाल में थी. अभी काफी समय तक नेपाल राजशाही थी ना, जो नेपाल में हत्याकांड हुआ था, दीपेंद्र ने सबको मार दिया था. उसमें अभी तक कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं. अ लॉट ऑफ पीपल वर किल्ड. उनकी लाशें चुपचाप निकाल दी गई, बहा दी गई. And there are conspiracy theories. Guards कहते हैं there were three Deependra firing. तीन राजकुमार firing कर रहे थे एक जैसे. So maybe it is CIA behind this. Why that man who came to join party with the king and all everybody else, Maharani Aishwarya and all, and then all of a sudden went back, dressed up as a military officer, came back flaunting his gun. People thought maybe he is in some different mood and all of a sudden started shooting everybody. सबको मारना शुरू कर दिया. छोटे भाई ने बोला था माँ को छोड़ दो मुझे मार दो, तो उसको भी मार दिया, फिर माँ को भी मार दिया. आई वॉज इन नेपाल, सो वी सॉ दैट प्लेस. वहाँ बुलेट्स के निशान बने हुए हैं. पूरी स्टोरी बताते हैं. फिर वो यहाँ आए, फिर वो यहाँ छुप गए, फिर यहाँ, फिर महारानी ऐश्वर्या को यहाँ पे गोली लगी, उनको वहाँ लगा. तो पीपल से दैट इट वॉज नॉट दीपेंद्र, प्लस ही वॉज अ राइट हैंड मैन. सो इट इज सेड दैट ही कमिटेड सुसाइड बाय शूटिंग हिमसेल्फ, बट उनका जो शूटिंग पॉइंट है दैट इज लेफ्ट साइड, वन ऑफ द बिगेस्ट लूप होल. If you are a right-handed person, you cannot shoot yourself like this. You will do like this. So there are so many theories. In fact, India is also blamed for that. People also say that it is India's plan. So technically, Rajshahi was there, but then people voted and finally they have their ministers, prime ministers, and now. So one of the last kingdom. Bhutan still has the same monarchy. Unki jo wife hai, Jetson Pema, LSR se hai, Lady Shriram College se hai. Theek hai? So, got it? Monarchy was re-established. Now, the condition, situation. Restoration age is one of the most unique age. Why? Because in this age, we have paradise lost. In this age, we have pilgrim's progress. What are the timings? 1678, first part. 1667, Paradise Lost. So in this particular age, we have religious books. Sodomy by Earl of Rochester, obscene book. Sodomy, Earl of Rochester likhi thi, man to man sexual relations. In the same age, some people are talking about God, godly things. Some people are talking about this. Another book, Country Wife, where I told you a man pretends to be impotent so that he can be in the company of women. Then this was also the time people were writing great books, philosophical books, like John Locke. This was the age with various types of literary productions.
इसी एज में जॉन लॉक भी है, वो कुछ अच्छा लिख रहे हैं. जॉन डेनिस, ड्राइडन वॉज राइटिंग फिलोसफी. सो जस्ट रिमेंबर दिस पॉइंट, एज दिस एज हैज वेरियस टाइप्स ऑफ लिटरेरी यू नो आस्पेक्ट्स. जस्ट रिमेंबर, रेस्टोरेशन लिटरेचर वॉज हेविली इन्फ्लुएंस्ड बाय फ्रेंच लिटरेचर. सो यहां पे सिंपल सा तरीका है, फॉरगेट द रिलीजियस बुक्स. देन इफ यू गो फॉर ऑल दीज थिंग्स, कंट्री वाइफ एंड ऑल, रेस्टोरेशन लिटरेचर वॉज हेविली इन्फ्लुएंस्ड बाय फ्रेंच लिटरेचर. वाई एंड हाउ, कैसे, where did they come from? France. Simple. Why they have French influence? It was not a Charles II only, कि बस एक कार में पांच लोग आ गए. With Charles II, when they ran away, thousands of people, those who knew that will be killed. So a big royal class, all cavalier writers, poets, they all left. William de Avenant, ये सब चले गए थे. So when they were in France for 11 years, so you are living in another country for 11 years, you will definitely have that impact. 11 साल मैं केरला में रह जाऊंगा, मलयाली बोलूंगा मैं तो सीख लूंगा, खुशी से सीख लूंगा. वेस्ट बंगाल चला जाऊं, बंगाली बोलने जाऊंगा, आई डोंट केयर. अच्छी बात है ना, जहां 11 years, imagine. So all these people, they came in contact with French literature, French tendencies. Now, and the fear of मिसिंग आउट, what do you call it, FOMO? क्या होता है ये? क्या होता है FOMO? Yes, आपके सारे फ्रेंड्स जा रहे हैं ट्रिप पे और आप नहीं जा पा रहे, तो आपको लगे अरे यार ये मिस कर दिया, वो मिस कर दिया. When England was freed after 11 years, France was already developed, new fashion, new life, new things. England पीछे हो गया था. You are running in a race and you are controlled for 11 years and while France is taking advantage. All of a sudden you are free. England आजाद हुआ. Technically England आजाद हुआ for a life which wasn't granted to it. They just started copying them in every possible way. समझ में आया? नहीं आया, नहीं समझ आया. तुम्हारा नाम क्या है? अंजलि. और किसको समझ नहीं आया? इस साइड समझ में आ रहा है? इधर अंसी, लास्ट में एक बात आओ. अंजलि, तुम्हें घर में 11 साल तक, अंजलि को समझा रहा हूं, ध्यान देना, सबको समझ में आएगा. अंजलि को 11 साल तक कोई पिज्जा विज्जा नहीं खाना है, कोई नई ड्रेस नहीं खरीदनी है, इंस्टाग्राम वगैरह फेसबुक वगैरह सब बंद है, उसे पता ही नहीं नया फैशन क्या है. और अंजलि की फ्रेंड है बगल में, साथ वाले घर में, उसके पास सारे लेटेस्ट फैशन, क्योंकि शी इज अलाउड टू हैव थिंग्स. अब अचानक से अंजलि को आज़ादी मिलेगी और पैसा बहुत है, क्योंकि खर्चा कहीं था ही नहीं. व्हाट विल यू डू? यू विल गो टू शॉपिंग, शॉपिंग मॉल्स. अच्छा, यू हैव द लेटेस्ट वन. अरे मैं भी अभी लेके आता हूँ. अच्छा, आईफोन 16 आ गया है, AI. मैं कहाँ आईफोन 6 लेके बैठा, अभी लेके आता हूँ. You start spending. England was behind the race, in this race. So all of a sudden, after the upliftment of all types of ban, England tried to compete, which resulted in a blind copy. France ko unhone copy karna shuru kar diya har cheez mein, which resulted in a blind copy. France became a hub of fashion. Aaj bhi hai. Sabse bade fashion show Paris mein hi hote hain. तो उन्होंने क्या किया, कॉपी करो. क्योंकि जब वो इंग्लैंड वाले आए तो फ्रांस वाले बोला कौन से जमाने में जी रहे हो, ये देखो लेटेस्ट लेटेस्ट. व्हेन दे स्टार्टेड कॉपीइंग देम, प्लस 11 इयर्स यू आर रीडिंग रिलीजियस लिटरेचर. 11 साल तुम सिर्फ रिलीजियस लिटरेचर पढ़ रहे हो. आजादी मिलती कुछ और पढ़ने का मन करेगा? तुम बोलोगे ना बहुत हो गया रिलीजियस लिटरेचर, कुछ तो राजा हीर ऐसा कुछ मिले, लैला मजनू. इट्स बीन लॉन्ग टाइम. For 11 years, they were just dealing with good writings of Shakespeare. They were so much religious, forced to be so much religious, that what they welcomed was the immediate vulgar literature that came directly from France. France ka sabse bada jo yahan pe contribution tha,
कंप्लीट वल्गर लिटरेचर है, रेस्टोरेशन लिटरेचर ऑफ वल्गैरिटी से भरा हुआ है। आपने कभी सोचा है टेररिस्ट अटैक गोवा में क्यों नहीं होता? कभी सोचा है? वहां भी तो भीड़ है, वहां भी तो बम फोड़ सकते हैं। क्योंकि जिसको भेजेंगे वो वहां जाके खो जाएगा, वो नहीं यार बहुत सही जगह है, यहां नहीं दिल्ली में फोड़ सकता हूं। तो बेचारे जेल से छूटे, खाने पे टूटे, सुना है ना आपने? बस वही हुआ उनके साथ। 11 साल बहुत रिलीजियस थे, अचानक से सब गेट खुल गए, तो लाइक हाँ ब्रिंग। अच्छा उस समय फ्रेंच लिटरेचर में, फ्रेंच लिटरेचर इज नॉट बैड, इट इज गुड, बट इट वॉज ईजी टू ब्रिंग वल्गर लिटरेचर इन ईजी वे। इट वॉज एक्सेप्टेड, लव ट्राइंगल, सडक्शन, चेजिंग, रेप, ये सब यहाँ बहुत कॉमन हो जाएगा। नाउ दे आर नॉट डीलिंग विद आइडियल लव, ग्रेट लव, ऑल दे आर डीलिंग विद दैट वुमन इज अ कॉमोडिटी एंड एनी बडी हू क्लेम्स हर हैज अ नेम एंड फेम। तो यहाँ पे क्या होगा? अफेयर्स, लव ट्राइंगल, सडक्शन, बेड ट्रिक, चेजिंग, रेप, ये सब यहाँ पे आने वाला है। दिस वॉज द रीजन एंड इट वॉज ईजी टू कॉपी दैट। टू राइट अ वर्दी लिटरेचर, ग्रेट लिटरेचर, इट टेक्स टाइम। टू राइट एन ऑर्डिनरी स्टोरी, इट डजेंट टेक टाइम। सो फ्रेंच लिटरेचर जैसे ही आया, ऑल टाइप्स ऑफ इन्फ्लुएंसेस, ऑल दीज थिंग्स केम हियर। नाउ पॉइंट टू बी नोटेड, फ्रेंच राइटर्स लाइक मॉलियर, कॉर्नेल, जीन रेसाइन, आपको फ्रेंच लिटरेचर भी सेपरेटली करवाना है ना, उसमें मिलेगा डिटेल। मॉलियर, कॉर्नेल, जीन रसायन, दे हैड अ डायरेक्ट इंपैक्ट ऑन रेस्टोरेशन लिटरेचर। मॉलियर इंस्पायर्ड रेस्टोरेशन कॉमेडीज, मॉलियर इंस्पायर्ड रेस्टोरेशन कॉमेडीज, कॉर्नेल इंस्पायर्ड ट्रेजेडीज कॉमेडीज, एंड दीज आर रिपीटेड क्वेश्चन। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, किसने किसको इंस्पायर किया है? मॉलियर इंस्पायर्ड रेस्टोरेशन कॉमेडीज, पॉइंट टू बी नोटेड। कॉर्नेल इंस्पायर्ड रेस्टोरेशन ट्रेजेडीज एंड रसायन, जीन रसायन, ही इंस्पायर्ड द ट्रेजेडीज, इसको आगे बोलो नियो क्लासिकल ट्रेजेडीज, बिकॉज ही विल हैव अ लॉन्ग लास्टिंग इंप्रेशन इवन इन नेक्स्ट एज। नियो क्लासिकल ट्रेजेडीज, गुड क्वालिटी ट्रेजेडीज इन रेस्टोरेशन, इफ यू हैव गुड क्वालिटी ट्रेजेडीज इट्स बाय रसायन। कॉर्नेल इज ऑल्सो राइटिंग ट्रेजेडीज। यहां तक एनी क्वेश्चन? ट्रेजेडी, हाँ दोनों ट्रेजेडीज है। ये आगे जाएगा, ये रसायन आगे तक जाएगा। कॉर्नेल वॉज डीलिंग विद वल्गर ट्रेजेडीज, रसायन गुड क्वालिटी ट्रेजेडीज। Rasayan was like a good man. He was also having an influence. Clear? Any questions? So, what are the characteristics? As this is a unique age, ये अपने आप में बहुत unique age है. This age deals with parody, wit, humor, repartee, satire, burlesque. One by one, Shruti, सब पे आएंगे। Parody we know, recreating the same story in a fun way, copying. Wit, witty remarks. एक बार मैं यूनिवर्सिटी में था, तो हमारे एक सर हैं सरदार जी, बड़े अच्छे इंसान हैं, नाइस मैन। तो वो एक दिन आए, उन्होंने वाइट कलर की पगड़ी पहनी हुई थी, वाइट शर्ट, वाइट पैंट, वाइट शूज, टोटल वाइट, इट लुकिंग डैम गुड। अब उनको हमारे साथ वाले प्रोफेसर ने सिर्फ ऐसा हल्का से देखा, टोपी लगा के, फिर मुझे कह रहे हैं आज जितेंद्र का बर्थडे है क्या? मुझे भी समझ नहीं आया कि क्या कह रहे हैं, क्या कनेक्शन उनको देख के। फिर लगा दो चार मिनट समझने में, क्योंकि जितेंद्र वॉज द फर्स्ट मैन जिन्होंने वाइट शूज पॉपुलराइज कर दिए थे, वाइट पैंट, वाइट शर्ट,
डांस देखे ना, ताथैया था जितेंद्र द फर्स्ट डांसर. विट, किस लेवल का आपका माइंडसेट है, किस लेवल के आपके रेफरेंस हैं. ह्यूमर, ह्यूमर तो है ही, वल्गर ह्यूमर है. रिपार्टी इज हाजिर जवाबी, जिसे आप बोलते हो सेवेज रिप्लाई, जिसे आप मॉडर्न भाषा में स्तुति सेवेज रिप्लाई. रिपार्टी हाजिर जवाबी. जीबी शॉ डिलीवर्ड अ पार्टी आफ्टर रिसीविंग नोबेल अवार्ड, दैट वॉज अ कर्टसी डिनर पार्टी. जो प्रेस था वहां पे जर्नलिस्ट, सो दे सराउंडेड जीबी शॉ फॉर अ बाइट एंड सेड, सर यू हैव रिटन ग्रेट स्टोरीज, यू आर अ ग्रेट राइटर, नोबेल अवार्ड, बट इन मोस्ट ऑफ योर स्टोरीज व्हाई द फीमेल कैरेक्टर्स आर वीक कैरेक्टर्स, इट इज ऑन रिकॉर्ड, ये एक्चुअली ऑन रिकॉर्ड है जो हुआ है. He said, women in my opinion always make the worst choice. He said, mere according, women have no knowledge, no sense, and they always make the worst choice. His wife came and said, you can see mine. Ki wife ne bola, you can see mine, he's right. Meri choice dekho kisse shaadi ki hai maine. That is repartee. That is repartee. Ek film hai na, jisme wo uska scene viral hai. एक लड़का इंटरव्यू देने जाता है, बहुत कॉन्फिडेंट होता है, कहता है सर हम बहुत कॉन्फिडेंट हूँ, आप एक सवाल पूछो मैं दो जवाब दूंगा. वो कहता आपके पापा का नाम. वो कहता मैं बहुत पढ़ के आया हूँ, आप एक पूछो मैं दो बोलूंगा. पहला ही क्वेश्चन पूछता है योर फादर, दो नाम कैसे बताएगा. दैट इज रिपार्टी, हाजिर जवाबी. उसके बाद सटायर, कमेंटिंग ऑन समथिंग, बट सटायर इज गुड वे, कमेंटिंग ऑन समथिंग विद अ होप ऑफ रिफॉर्मेशन, सुधारने के लिए. सटायर इज अ मेथड ऑफ अमेंडमेंट अकॉर्डिंग टू जॉन ड्राइडन. नाउ वी टेक इट इन अ बैड वे, मतलब कमेंट करना किसी पे, सटायर करना, ठीक है. व्हाट डज दिस लाइन मीन, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना. वो लॉयर बहुत भड़क गया था, मैंने कहा था ना मैं दो लॉयर से मिल के आ रहा हूँ, एक दो चीज़ें मैं आपको नहीं बता पाऊंगा. वो बहुत भड़क गया था क्योंकि मैंने बोला था बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना. हाँ, तो वो कह रहा था सर आपको हम अब्दुल्ला लगते हैं बेगानी शादी में. अब मैं क्या बोलूँ, बिन बुलाए, मतलब हाँ अननेसेसरली आके, है ना. मुद्दे सुस्त गवाह चुस्त, जिसको गवाही देनी है वो ज़्यादा चुस्त है. सो द सिंपल पॉइंट इज these kind of lines, this kind of, you can simply say idioms, phrases, to reform, this is called satire, right? Now, burlesque and parody are almost same. Yeh burlesque hota hai short form mein, parody is a complete narrative form. Burlesque, short story form, short narration form. Parody, lengthy form. Parody is like complete book. You rewrite complete book. Then comes lampoon, personal satire, cheap satires, personal attack. Lampoon is a kind of satire which doesn't have any literary value. It is just to attack personally. आपस में एक दूसरे को कुछ उल्टा सीधा बोलना, that is personal satire. ये भी यहाँ पे आएगा. This literature wasn't worthy. ये भी यहां पे आएगा. ड्राइडन विल अटैक शैडवेल, विल कॉल हिम, बोलेगा तुम बेवकूफों के किंग हो. वो ऐसे बोलेगा, दैट द किंग ऑफ फूल्स मिस्टर रिचर्ड फ्लैकनो व्हेन ही वाज गेटिंग ओल्ड, जस्ट लाइक अदर फादर, ही आल्सो गॉट वरीड दैट विद हार्ड वर्क आई हैव made this empire, empire of stupidity. But after my death, who will lead this empire of foolishness? Then he looks at all his sons and finds Shadwell the most suitable ruler. John Dryden bejti karega ki murkhon ke raja ko badi tension hui mere marne ke baad, kaun banega murkhon ka raja? To unhone dekha ki yaar ye wala zyada sahi hai. So that's a personal satire. अब वो वर्ल्ड क्लासिक है, उसके लिए बोला जाता है विट हैज बीन एम्प्लॉयड हियर टू राइट अ थिंग ऑफ लो मेरिट. तो नॉलेज बहुत लगाया है पर कंटेंट अच्छा नहीं है, पर्सनल अटैक है.
that is Lampoon. We will have these things here. Now, we have understood the characteristics. Poetry point of view. Heroic couplet. Mention kar lo. Poetry point of view se heroic couplet honge yahan pe. Rhyme scheme. Rhymed couplets. Poetry. Rhymed couplet. Rhyming match hogi. Rhymed couplet. If you have heroic words, it becomes heroic couplet. If you have heroic words, all things are subject to decay, and when fate summons, monarchs must obey. So this is heroic reference, monarchs, heroism. Now see, we have talked about poetry, we have talked about characteristics. Now some political references, because हमें सारे references देखने हैं. So I introduced the mindset of restorations, literature, their tendencies. Now let's go for some political events, because technically restoration age doesn't have a proper timing. To sum up, we say that okay, 1660 to 1702, but technically 1702 nahi hai. Kabhi padha hai isse pehle? 1666 mein restoration poetry khatam ho jayegi. Within 6 years, no restoration poetry will be left. Within next 20 years, 1688, last restoration prose khatam ho jayega. New type of periodicals, magazine writings, ye aayenge. So restoration literature also doesn't survive. Sirf restoration drama jayega 1700 tak. So the only surviving art is restoration drama. Restoration poetry ended by 1666. You can mention this. 1666, restoration poetry ended. 1688, restoration prose ended. हाँ जी, ये बहुत ढूंढ के पढ़ा है मैंने. मैं भी चौंक गया था कि अरे इस ऐसे तो पढ़ा नहीं मैंने कभी इस पॉइंट ऑफ व्यू से. 6 साल में रेस्टोरेशन पोइट्री खत्म, बिकॉज दे वर फेड अप विद पोइट्रीज, दे वर नो मोर एक्सेप्टिंग पोइट्रीज, पोइट्रीज बंद. रेस्टोरेशन काइंड ऑफ प्रोज, रेस्टोरेशन टाइप ऑफ प्रोज केम टू एंड 1688, ऑल द ट्रिटाइज. लेकिन ड्रामा, रेस्टोरेशन ड्रामा जाएगा 1700. So when mostly people study, they study restoration comedies, restoration drama, comedy of manners. Usko padhte hain. A point to be noted, yaad rakhna ye. Now we're talking about political history. Anybody who is not understanding these points? Anybody who wants me to revise? Koi bolu, repeat karu? Chalo, let's go back to politics. So who became the king of restoration? Charles II was a smart king. He launched Act of Amnesty, a general pardon, 1660. Aate hi sabko maaf kar diya. Jao jao maafi. Act of Amnesty, the first king to launch Act of Amnesty. Indemnity, amnesty. Any reasons why? And who were pardoned? Puritans. He pardoned the Puritans. So all the Puritans who were surviving, as I told you, know, Milton knew I'm going to die. He pardoned all the Puritans who killed his father. Why? Haanji? He was? Uske favor mein aa jaye. Yes, good. Bahut acha. You deserve to be a queen. Aur batao shabash. She's right. You kill Puritans, but who are the Puritans? Religious people. You kill religious people, public sentiment will go against you. Religious people the wo. People were not happy with religious people, but they were not saying to kill Babas. If you kill Babas, it is enough to provoke the sentiment of people. He pardoned everyone. He wanted to be an accepted king. Wo chahta tha king mujhe mane, accept kare. Sabko nahi mara usne, bevkoofi nahi ki. He pardoned the Puritans because the Puritans were religious people, and he wanted to have a peaceful empire, established empire. So Act of Amnesty 1660, it was a general pardon. General pardon was given to everybody.
कॉन्वेंटिकल एक्ट, कॉन्वेंटिकल एक्ट। He killed Puritans, but those only who protested in the war. I told you, clash हुआ था. Introduction देखो जा लिखा था मैंने. He landed with a huge army, but a small scale clash. लड़ाई हुई थी छोटे वाले level पे. Many Puritans were killed. It was also obvious that Milton will be killed. Milton was an active man, but like just like Milton wrote a letter, a lot of people also said that let them go. Because if you are killing religious people, it is not only England, France, Germany, Italy, they were all around, and anybody could have taken that cause that we are, you know, defending the religious people, we are saving them. So reason ban jata. Isliye usne samajhdari se, the moment people, you know, wanted peace, he said, okay, let's have peace. Okay, now this thing, Conventicle Act, ek naya tarika leke aaya. License from the church to work in government sector, he said, take license from the church. He simply made it compulsory that all the people who are working for the king, for the government, should take license from the church. Church se license leke aao, tab naukri milegi. Lavesh, iska kya fayda hai agar license lena church se? Do चर्च सपोर्ट करेगा? चर्च से क्या सेफ्टी मिलेगी? पॉपुलैरिटी चर्च की? किंग और चर्च साथ में है, तो वाई चर्च लाइसेंस फ्रॉम चर्च? नो, चर्च विल नॉट गिव यू लाइसेंस इफ यू डू नॉट फॉलो सम प्रोसीजर्स. And one of those procedures was to take an oath that you will never go against the king. अगर आप religious हो, actually बड़े serious religious हो, और आपको Bible पे हाथ रखा हुआ बोल जाता, बोलो, King is son of God, हाँ जी, Charles II is son of God. I will never disobey the king, हाँ जी, ठीक है. If anything is against the king, I will always fight it. I will volunteer my life to save the king. तो जो हाथ रख के कहता था ठीक है, चर्च में कहता हाँ ये लायक है नौकरी के. पॉइंट वॉज सिंपली टू हैव द सॉलिडैरिटी बेस्ड ऑन रिलीजियस ग्राउंड्स, धार्मिक तरीके से. इट वॉज द टाइम ऑफ पीपल यूज टू हैव फेथ. तो जो चर्च में जाके कहेगा हाँ जी कसम खाइए किंग के साथ हूं मैं, तो रिलायबिलिटी, क्योंकि चार्ल्सन को किसने मारा? अपने लोगों ने. तो चार्ल्स को पता था कि पहले तो लॉयल लोग लेके आओ बहुत सारे. So it was a simple system because people would lie about things, but they were still God-fearing people. ये पुराना time है. इसके बाद private meeting of Puritans were banned. That is called Corporation Act. Private meetings वगैरह में Puritans को jobless कर दिया था, काम से हटवा दिया सबको, सबको side में. In fact, people started making fun of Puritans. Now, point to be noted, a secret point. A secret point is, Charles II himself was a secret Catholic. Point to be noted. Majority of people was Protestant. Charles II himself in secret was a Catholic. He was following Roman Catholicism. ये भी religious होते थे, तो public को दिखाते थे कि हाँ हाँ ठीक है, I'm cool, I'm liberal. लेकिन चुपचाप secretly he was following Roman Catholicism. This is an important point because this will create an issue in future. Roman Catholicism actually is taken as the base, then Anglo-Catholicism, liberal criticism, right? Charles II, as we are dealing with politics only, he started governing, but after some years, many of these years, some problem came. The problem was Charles II didn't have, in the literary language, successor, no uttaradhikari. Charles II didn't have any son. He had many sons,
but no legitimate son. Legitimate son means first wedding, first born. पहली शादी से पहला बच्चा जो है. So he was not having a legitimate son, but he had many illegitimate son. So how it is problematic? वैभव का दिमाग कहीं और घूम रहा है, उसे लग रहा है काश चार सेकंड वाला टाइम होता. Legitimates are born out of duty, huh? मैंने नहीं बोला ऐसा, पढ़ाया मैंने कहीं. Legitimate out of love. Okay. So see, he didn't have any true successor who actually follows the God's line. Because if you are showing you are a God, son of God, you cannot appoint any illegitimate son. So technically, the succession of this kingdom was shifted to James II. It was about to be shifted. Brother, younger brother of Charles II. तो उसको ये था कि भाई को, भाई राजा बनेगा, कजिन राजा बनेगा. Why cousin was supposed to be king? Because Charles II did not have any successor, legitimate son. Illegitimate बहुत सारे थे, जिसका हम इश्यू पढ़ेंगे Absalom Ahithophel में, वहां पे लोग आएंगे, ड्यूक ऑफ मनमथ. लेकिन यहां पे क्या था, हिज ब्रदर कजिन जेम्स सेकेंड वॉज सपोज टू बी द नेक्स्ट किंग. नाउ जेम्स सेकेंड वॉज अ बैड मैन, अ कैथलिक प्लस यू नो काइंड ऑफ रूड पर्सनैलिटी, नॉट अ गुड मैन. पब्लिक डिड नॉट वॉन्ट हिम. ये भी पॉइंट है, इट इज अ क्वेश्चन. This kind of question, people say it's out of syllabus. Public didn't want James II. Unko James II nahi chahiye tha. Why they were not needing James II? He was not only Catholic. Charles II was a Catholic. Charles II was a secret Catholic. He was an open Catholic. Sabko pata tha ki ye bahut hi jiddi hai. He is an obstinate man. Open Catholic. He would promote Catholicism. He would give hate speeches against Protestants. Was hate speeches वगैरह डालता रहता था. So people thought that James II should not be the king. Charles II wanted James II to be the king because he was secret Catholic. यहां तक कोई confusion? People brought exclusion bill in the parliament. 1679. People brought exclusion bill in the parliament. They came in majority, requested Charles II to remove James II from the successorship. उन्होंने बोला कि इसको राजा मत बनाओ, बस please don't make him a king. So they brought exclusion bill in the parliament. बोला ये राजा नहीं बनना चाहिए, एक्सक्लूड करो, एक्सक्लूजन, एक्सक्लूड हिम. एक्सक्लूजन बिल इन द पार्लियामेंट. विच बिल वॉज ब्रॉट इन द पार्लियामेंट टू कीप द किंग जेम्स टू अवे फ्रॉम द थ्रोन? ये ऐसा क्वेश्चन आएगा. 1679 चार्ल्स टू वॉन्टेड जेम्स टू टू बी द किंग. सो वॉट डिड ही डू? Yes, बहुत बढ़िया, he abolished the parliament. फिर से पार्लियामेंट भंग हो गई. The abolishment of parliament after 1642. चार्ल्स टू, उसने बोला बहुत हो गया डेमोक्रेसी तुम्हारी, मैं जो बोलूंगा वही होगा, आज से कोई पार्लियामेंट नहीं. अबॉलिशमेंट, अबॉलिश्ड, भंग कर देना, खत्म कर देना. टू गेट रिड ऑफ दिस आइडिया, टू गेट रिड ऑफ दिस पब्लिक प्रेशर, he abolished the parliament and became dictator. Matlab, is it enough? I won't entertain tumhara public democratic way of keeping a king away. Absolute dictator ban gaya ye. Cousin padha hai maine. Real younger brother. Achha, maine cousin padha hua hai. Dekh liya bloodline mein kaise hai. रियल ब्रदर तो भी ठीक है, दोनों सिचुएशन सक्सेसर है. यंगर ब्रदर है अकॉर्डिंग टू भूमिका, रियल यंगर ब्रदर है, नोट कर लो उसको.
इन बोथ सिचुएशन प्लीज रिमेंबर जेम्स सेकंड सक्सेसर, ये मत भूलना बस। अब देखो पॉइंट, एक्सक्लूजन बिल, चार्ल्स टू बिकेम कंप्लीट डिक्टेटर, इट मींस जेम्स सेकंड बिकेम द नेक्स्ट कन्फर्म्ड किंग। अभी भी चीजें आसान नहीं है। 1685 चार्ल्स सेकंड डाइड, बिलीव टू बी पॉइजन्ड। राजा बनना आसान नहीं है, अपना ही खाना खाने से डर लगेगा। सोचो राजा बन रहे हो, रोज तुम्हारे लिए चाय आ रही, तुम्हें कुछ नहीं पता इसमें कोई भी मिला सकता है, अपने बॉडीगार्ड पे भी डाउट होगा। सो चार्ल्स सेकंड डाइड इज नेचुरल डेथ, रिसर्चर्स से ही वाज पॉइजन एज पर रिसर्च, बिकॉज देर वॉज ऑलरेडी कॉन्फ्लिक्ट्स गोइंग ऑन। सो वेन द कॉन्फ्लिक्ट्स आर गोइंग ऑन, इश्यूज आर गोइंग ऑन, एंड इन दैट सिचुएशन अ किंग डाइज, दैट डेथ कैन नॉट बी टेकन एज अ नेचुरल डेथ, राइट? चार्ल्स टू डाइड बाय 1685, ऑटोमेटिकली हु बिकेम द किंग? यस। James II became the king. 1685. Sen, James II king 1685. क्या लग रहा है इसके बाद? पीस होगी, शांति होगी? मेघना, राजा बंद हो गया 1685, नेक्स्ट किंग, बट पब्लिक पब्लिक है, जनता जनता जनार्दन। Public approached his son-in-law. He had two daughters, Princess Mary, Princess Anne. ये double N है. Princess क्या है? बाकी समझ जाओगे तुम, ठीक है? Princess Anne, Princess Mary. Mary was married to William of Orange, France. मैरी की शादी हुई थी किसी विलियम से, जो ड्यूक था, ड्यूक ऑफ फ्रांस, नॉट किंग, ड्यूक। विलियम ऑफ ऑरेंज, ऑरेंज इज द नेम ऑफ द प्लेस, टेरिटरी। मैरी एंड एन, Princess Mary, Princess Anne. Princess Mary was married to William of Orange. Orange is the name of a small place in France. So he was the Duke of France under the King Louis XIV. Louis XIV ke under mein ye ek chota sa king tha, kisi free independent area ka. Public ne jaake bola, nahi chahiye sir, nahi chahiye, Catholic nahi chahiye, please, kuch bhi lao. लिख लिया, मजा आ रहा है हिस्ट्री पढ़ने में, इतिहास। अब तीन साल के बाद विलियम ऑफ ऑरेंज, हु इज सन इन लॉ ऑफ जेम्स सेकंड, ही विल बी कमिंग विद एन आर्मी, एक बहुत बड़ी आर्मी लेके आएगा, ससुर जी की प्रॉपर्टी लेनी है। विलियम ऑफ ऑरेंज अटैक्स जेम्स सेकंड 1688। William of Orange attacks James II. James II पे अटैक हो गया। अब James II did not retaliate. James II did not fight back. He deserted the throne and ran away. He absconded. Is left, भग गए वो, कोई लड़ाई नहीं हुई, नो फाइट। सिंपल रीजन, फाइटिंग अगेंस्ट ओन सन इन लॉ, प्लस नोइंग द सिचुएशन दैट पब्लिक एंड माई ओन पीपल हैव इन्वाइटेड हिम, ही वॉज नॉट इन द सिचुएशन टू फाइट बैक। उसे तो ये नहीं पता था कौन किसकी तरफ है। जब क्रांतिकारी जो लड़ाई कर रहे थे, तो लखनऊ की तरफ से एक लेडी, उनका नाम बहुत कम आता है, बेगम हजरत महल, तो वो लड़ रही थी अंग्रेजों से, तो उनको अपने ही लोगों ने धोखा दे दिया, अपने लोगों ने घेर के मार दिया। तो जेम्स सेकंड, क्यों? ही न्यू दिस थिंग, जेम्स सेकंड हैड क्लियर आइडिया दैट आई एम नॉट सपोर्टेड बाय माय ओन पीपल, आई डू नॉट हैव माय ओन यू नो वैल्यू, एंड देन फाइटिंग अगेंस्ट माय ओन सन इन लॉ, सो ऑब्वियसली आई विल बी डिफीटेड, आई विल बी चीटेड बाय माय ओन पीपल,
ही रैन अवे, ही रैन टू फ्रांस, ये फ्रांस चला जाएगा भाग के वापस, सबका घर फ्रांस में था। और 1688, हु विल बिकम द किंग? यस, 1688 इज कॉल्ड ब्लडलेस रिवोल्यूशन, फेमसली कॉल्ड ब्लडलेस रिवोल्यूशन, ब्लडलेस रिवोल्यूशन 1688, ऑल्सो कॉल्ड ग्लोरियस रिवोल्यूशन, ऑल्सो कॉल्ड ग्लोरियस रिवोल्यूशन, एक महान क्रांति। जनता बार बार भी किसी को बुला बुला के ला रही है, पहले जनता के ट्रीटमेंट होना चाहिए था, इसीलिए नेता जनता पे ध्यान नहीं देते। ओके, नाउ लिसन टू मी, इन द इंग्लिश हिस्ट्री बिफोर दिस विलियम देयर वर ओनली टू विलियम्स, विलियम द कॉन्करर, विलियम द साइलेंसर। अभी तक इतिहास में सिर्फ दो विलियम है इंग्लिश हिस्ट्री में। दिस मैन इज कॉल्ड विलियम द थर्ड, विलियम ऑफ ऑरेंज इज ऑल्सो कॉल्ड विलियम द थर्ड। सो 1688 विलियम द थर्ड बिकेम द किंग। इंग्लैंड का राजा कौन? चार्ल्स सेकंड भी गया, जेम्स सेकंड भी गया, इंग्लैंड का राजा कौन? I've seen this. Haven't watched this classic. सत्यानंद की सत्या मूवी, मनोज वाजपेयी की मास्टरपीस, वन ऑफ बेस्ट फन। वो बोलता है ना, ये वाला डॉन भी गया, वो डॉन भी गया, मुंबई का बाप कौन? मैं क्या नाम उसका भूल गया, नाम भूल गया मैं, हाँ इसका नाम क्या होता उसमें, हाँ भीखू मात्रे, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट रोल। सो इज लाइक जस्ट एवरीबडी इज गॉन, आई एम द किंग, बट ओनली द वेयरर नोज वेयर द क्राउन प्रिंस इज। विलियम द थर्ड की भी लाइफ अच्छी नहीं कटने वाली है। विलियम द थर्ड, ही बिकेम द किंग ऑफ इंग्लैंड, ही गॉट अ समन फ्रॉम फ्रांस, इसको फ्रांस से समन आया। चलो ये आंसर तुम बताओ, यू विल टेल मी द आंसर। लुइस 14th ऐसे लिखते ना, अच्छा ये 16th हो गया ऐसे, HIV लग रहा है। ओके कोई बात नहीं, समझ गए ना तुम, 14th बस वो होना चाहिए। लुइस 14th समन्ड हिम, बोला यू हैव बिकम द किंग ऑफ इंग्लैंड एंड यू वर अंडर माय कमांड, सो इंग्लैंड बिलोंग्स टू, यस बताओ। आपका कोई असिस्टेंट किसी को कहीं कुछ ढूंढ के ले आए तो वो उसका हुआ आपका हुआ? व्हेन यू आर अ किंग सीता माता एज बेबी इन्फेंट वॉज फाउंड बाय अ फिशरमैन, इट इज सेड अ फिशरमैन ही फाउंड हर, ही टुक इट टू टुक हर टू राजा जनक, दैट इन योर किंगडम वट एवर आई फाइंड बिलोंग्स टू द किंग, तो मुझे जो भी मिला वो आपका है। तो जनक ने उनका नाम जानकी करा और उस फिशरमैन की वाइफ का नाम सता, तो उन्होंने बोला मेरे नाम से इसको अटैच कर दो, तो सीता हुआ, ऐसी एक स्टोरी है। सो इफ ही इज द नाइट और अ ड्यूक इन द कमांड ऑफ लुइस 14th and that duke that night finds a new property, so who technically becomes the king of that property? Louis 14th. He said pay taxes, bola raho acche se koi baat nahi, tax do, tax to hum aaj bhi nahi dena chahte, us samay bhi nahi dena chahte the. Ab what was his defense, isne kya bola, this is my family matter. What was his reply, sir this is not some territory hunting, I didn't go to fight for your, imperialistic things. It is our family matter. My father-in-law, my people. Louis XIV said that, why did you use my army? फिर मेरी वाली फौज लेके क्यों गया? James II must have told ना कि देखो मुझे भगा दिया वहाँ से. James II returned to France only. In short,
Louis XIV said, pay taxes, become our territory. He denied because England was a strong country. So he was in a condition to fight back. It resulted in a fight. France attacked England 1694. France, England attack ho gaya, aapas mein. War ho gaya, war. Aaj hi. हाँ, फ्रांस बुरी जगह है, अच्छी जगह नहीं है. फ्रांस अटैक्ड इंग्लैंड 1694. काफी समय तक इनके छोटे मोटे खटपट चलती. फाइनल फुल स्केल वॉर, फुल स्केल वॉर 1694, फुल स्केल वॉर. खटपट वगैरह तो इनकी चल रही थी काफी टाइम से. नाउ द फुल स्केल वॉर, अब treaty, a peace was formed by 1697. A peace was formed 1697. Treaty, sandhi ho gayi. He accepted to give some territories to England. France. Isse kehte hain peace of Ryswick. Peace of Ryswick. 1697. एक संधि हो गई. 1698 विलियम द थर्ड, 1698 विलियम द थर्ड फेल इल सीवियरली, डाइड नेक्स्ट ईयर 1699 तक विलियम द थर्ड गॉन. एक्चुअली इनको वॉर इंजरीज हो जाती थी, इनको टिटनेस विटनेस का पता नहीं था उस टाइम इनको नहीं पता होता था टीका लगाना पड़ता है, इनको पता नहीं होता था दे वुड डाई. 1699 तक विलियम द थर्ड वॉज डेड. मैरी वॉज ऑलरेडी डेड बाय दैट टाइम. इंग्लैंड बिकेम लीडरलेस, नो किंग. अब क्या हुआ, फ्रॉम अराउंड 1699 टू 1701, छोटा सा टाइम स्पैन है. पार्लियामेंट वॉज देयर टू टेक केयर. अब किंग है नहीं, राजा है नहीं, तो व्हाट विल हैपन टू द किंगडम. राजा है नहीं तो क्या करोगे, राजा बनेगा. एक तो ये इश्यू चलेगा, कौन राजा बनेगा. रिमेंबर दैट ओपनिंग सीन बाहुबली, क्या ये सिंहासन तुम्हें खाली नहीं लगता. Spain attacked England. There was no leader. Spain thought it's a good chance. Chalo, hum raja banenge. Spain attacked England 1701 to 1713. War of Spanish Succession bolte hain. War of Spanish Succession. Spain ne pehle bhi attack kiya tha 1588. अर्माडा, स्पेनिश अर्माडा. ठुकरा के मेरा प्यार, याद है ना. हाँ, एलिजाबेथ, फिलिप टू, फिलिप सेकंड. वॉर ऑफ स्पेनिश सक्सेशन. सो व्हेन स्पेन लॉन्च्ड अ फुल स्केल वॉर, दे डिक्लेयर्ड वॉर ऑन इंग्लैंड. प्रिंसेस एन बाय 1702 वाज इमीडिएटली डिक्लेयर्ड द क्वीन. 1702 क्वीन एन. As there was no leader and a full-scale war was declared, they needed somebody to lead the flag. Princess Anne, she was in a very early age, young age, around 19, was declared a queen. Unko fir queen bana diya gaya. By 1702, Princess Anne became the queen of England. Queen Anne. That is called Augustan Age. It starts with the accession of Princess Anne, Queen Anne, also called Neoclassical Age, one of the most happening age. Both ages are very small, Restoration and Augustans. Princess Anne became the Queen of England in 1702. From there a new age starts. That age is called Neoclassical Age and Augustan Age. सेम एज को बोलते हैं, अलग अलग नाम है. What I mean to say,
1662 पॉलिटिकल इवेंट्स डील करते करते हम यहाँ तक आ गए हैं. सो वी हैव डेल्ट ऑल द पॉलिटिकल इवेंट्स फ्रॉम 1662 एंड वी हैव रीच्ड हियर व्हिच इज एक्चुअली आवर नेक्स्ट टॉपिक. लाइक वंस वी आर डन विद रेस्टोरेशन देन आई विल टीच यू जोनाथन स्विफ्ट, गलिवर्स ट्रेवल्स पढ़ेंगे यहाँ पे, अलेक्जेंडर पोप पढ़ेंगे यहाँ पे. हाँ यहाँ पे बहुत अच्छी लिटरेचर है. फाइव राइटर्स ओनली, टेक्निकली वेरी स्मॉल एज, ओनली फाइव राइटर्स, बट आउट ऑफ देम थ्री आर मोस्ट इम्पॉर्टेंट. तीन तो सबसे ज़्यादा पढ़ना है, सबकी सारी बुक्स आएंगी. एनी क्वेश्चंस फ्रॉम देयर टू हियर इन बिटवीन, कोई पॉलिटिकल, कोई कंफ्यूजन, कुछ भी यहाँ पे. विलियम द थर्ड, अच्छा होली वर्ड में कर लिया था. एनी क्वेश्चंस? दैट इज द इंट्रोडक्शन ऑफ रेस्टोरेशन लिटरेचर, रेस्टोरेशन पॉलिटिक्स. ये आपका कंप्लीट हो गया. नाउ वी कैन गो फॉर राइटर्स. यहाँ पे एक दो पॉइंट और मेंशन कर रहा हूँ. रॉयल सोसाइटी वॉज फॉर्म्ड, द फॉर्मेशन ऑफ रॉयल सोसाइटी 1662. मल्टीपल टाइम रिपीटिंग, रिपीटेड क्वेश्चन. द फॉर्मेशन ऑफ रॉयल सोसाइटी टुक प्लेस इन 1662. डू यू नो द टाइटल ऑफ सर, सर डॉन ब्रेडमैन? और किसको सर दिया गया था? सर रविन्द्रनाथ टैगोर, उन्होंने लौटा दिया था. और सर फिलिप सिडनी. और सो द टाइटल ऑफ सर वॉज गिवन बाय द किंग. किंग वुड हैव 100 पीपल इन हिज कमांड, सर बेन जॉनसन, सर समवन एल्स, बट द प्रॉपर टाइटल ऑफ सर वॉज गिवन बाय रॉयल सोसाइटी. तो ये रॉयल सोसाइटी है, इस यहां से ऑफिशियल टाइटल आएगा, सर डॉन ब्रेडमैन इन क्रिकेट. देन द सेम रॉयल सोसाइटी इट एक्सेप्टेड वन इंडियन एज अ फेलो मेंबर, श्रीनिवास रामानुजन द मैथमेटिशियन, सर श्रीनिवास रामानुजन, FRS. व्हाट इज FRS? फेलो ऑफ रॉयल सोसाइटी, द बिगेस्ट टाइटल अचीव्ड बाय एन इंडियन, FRS. ये वो रॉयल सोसाइटी है दैट वॉज फॉर्म इन 1662. सर फ्रांसिस बेकन, सर आइजेक न्यूटन, बहुत बढ़िया. नाउ पॉइंट टू बी नोटेड, ऑफिशियल फॉर्मेशन 1662. बिफोर दिस द टाइटल ऑफ सर वॉज गिवन बाय द किंग्स. यहां पे पार्लियामेंट ने ग्रुप बनाया रॉयल सोसाइटी. नो, बिफोर दिस सोसाइटी King used to choose his people. Before this society, it was up to king. If king is happy, king likes it, he'll give you the title. One of the greatest painter, Ravi Verma. Heard about him? He is the only painter who was given the title of Raja. It was given by the king himself. He got so happy seeing his painting, he said that from today onwards, you will always be called Raja Ravi Verma. You will have the perks of being a king. So just like that, the king ne kuch bhi de diya. Yahan pe it formed royal society, official group. And royal society is still there. Abhi bhi hai. So jitne bhi, jaise that footballer, bahut famous footballer hai. Nahi, nahi. Yahan pe naam likha hua hai wife ka naam. Victoria, Hindi, Sanskrit mix mein likha hai. Beckham, haan. Sir David Beckham, haan. Sir, haan. सर है वो, सर डेविड बेकहम. हम भी सर है, हाँ हम भी सर है. हमने खुद को दिया है टाइटल, ये तोहफा हमने खुद को दिया है. हाँ वो भी है. श्रीनिवास रामानुजन, मेंबर ऑफ FRS. सर छोटू राव स्मारक आपने हमारे यहाँ पे, हमारे घर पे भी है. इधर हरियाणा में उनका बहुत योगदान है एजुकेशन वगैरह में. श्रीनिवास रामानुजन, इफ यू डू नॉट नो हिम, वॉच एटलीस्ट अ मूवी, द मैन हु न्यू इन्फिनिटी. या फिर एक साउथ इंडियन मूवी भी है, दैट्स अ हिंदी डब मूवी, वॉच दैट, दैट इज अस वाव. मैं उसको 4 से 5 बार देख चुका हूँ. इट्स रामानुजन ओनली, साउथ इंडियन मूवी है, जस्ट वॉच इट. एजुकेशन से रिलेटेड हो तो देखना चाहिए आपको. वो एक पागल को मिलते हैं, तो सब लोग कहते हैं पागल है, पागल से ज़्यादा मत रहो. तो वो कहते हैं कि यार मुझे भी तो पागल ही कहते हैं, मैं भी दिन भर मैथ्स में रहता हूँ. सो जैसे मैं अपनी दुनिया में रहता हूँ, ये अपनी दुनिया में है, और उसके साथ बैठ के रोते हैं कि हम अपनी दुनिया में हैं.
एंड रामानुजन का जो कॉन्सेप्ट्स हैं अभी तक डिकोड हो रहे हैं. देयर इज अ थ्योरी दैट ही वुड गिव आंसर्स विदाउट थ्योरीज. सो पीपल नो द आंसर फर्स्ट एंड देन दे डेवलप द थ्योरी. एंड ही ऑलवेज मेंशन दिस थिंग दैट ऑल माई नॉलेज कम्स फ्रॉम अ गॉडेस. She comes and blesses me, teaches me. वो थ्रू आउट ये कहते रहे. हाँ, foreigners would never believe him. Foreigners said, in your genius. He said, no. All my knowledge comes from a goddess. She has blessed me. उस सपने में आती हैं, problems के solution देके जाती हैं. And even before his death, he was on death bed. So one of his friend, Mr. Hardy, mathematics genius, Hardy came to meet Ramanujan, and they used to deal with numbers. He said, I took a car and that car's number is that. Meet mathematicians, they will tell you about this car. Wo car number hi batayenge. So this is some finite number or infinite. Ramanujan ne bed pe later later bata diya, this is infinite. So if you watch that, we will understand what is knowledge. Uske baad ek aur the hamare greatest mathematician, Vashishth Narayan Singh, Bihar mein. Genius. Uske baad aur mathematicians hai yahan pe bahut sare. वो वाले आनंद सर, ये वाले आनंद सर जो बाहर हैं, ये भी बहुत अच्छे मैथमेटिशियंस हैं. इनसे भी आपको भी मिलो, मौका मिले तो विल टॉक टू यू. उनके दिमाग में नंबर चलते रहते हैं. देयर पीपल लाइक दिस. तो दैट वाज द एफआरएस. एंड वाज दैट मूवी, आज मौका मिले तो, क्योंकि आपको मोटिवेट करेगी ना. उनका ये भी है कि एज ही वॉज अ तमिल ब्राह्मण, सो ही ट्रेवल्ड फॉर फर्दर स्टडीज. तो वो रफ कॉपी में पीछे नोट्स बना बना के पढ़ते थे. तो व्हेन ही रिटर्न ही डाइड, पीपल डिडंट कम टू क्रिमेट हिम. अ लॉट ऑफ पीपल दे सेड नो, वी विल नॉट टच हिम, वी विल नॉट क्रिमेट हिम, बिकॉज ही हैज क्रॉस द ओशंस एंड इट इज अगेंस्ट रिलीजन. सो सम बिग पीपल केम, गवर्नमेंट केम एंड दे वर लाइक, डू यू इवन नो हू इज दिस गाय. ये एफआरएस है, फेलो ऑफ रॉयल सोसाइटी. फिर क्रिमेशन वगैरह हुआ. देख तो ये बहुत अच्छी देखने लायक है. एंड यू कैन वॉच दैट रॉकेट बॉयज. It inspires you to do things. ठीक है, any questions? चलो, setting you free. यहां तक we have done. Next class I will start with John Dryden. जी हाँ जी. हारा नहीं था कोई, ट्रीटी हारने पर नहीं होती. Disadvantage में कोई नहीं था. संधि डिसएडवांटेज नहीं होती. दैट विल बी आवर नेक्स्ट लेक्चर. दे आर ओनली 8 to 10 राइटर्स. सो नो, नेक्स्ट दो क्लास में खत्म हो जाएंगे. बाय द एंड ऑफ दिस वीक हम ऑगस्टन्स खत्म कर चुके होंगे. ठीक है, थैंक यू.